Hello everyone, myself Shweta Bala and welcome you all to my channel Aspala Tutorial, one stop solution for all life science examinations. So friends, how are you? I hope you all are fine, and I have a good news for all DBT batch 2020 aspirants that DBT examination is postponed and very soon a new dates are announced. Okay, so guys, you get some more time for your preparations. Okay, let's solve the some previous year questions, because practice makes man perfect. Okay, so in today's video lecture I discuss the 2019 question paper, and here I take questions from section A. This is the fifth part of the series. Okay, so before starting this video lecture, I request those who are new on my channel, please subscribe my channel and press the bell icon so that you get the latest updates and notifications of my channel. Okay, if you like my videos, please like and share with others so that they all get benefit from these videos. Okay, now let's start the questions. So the 36th question is today's first question. Okay, the question says a stationary car is accelerated at the rate of 5 m/s². The distance covered by the car till it reaches a speed of 40 m/s is. So ये question general aptitude से पूछा गया है. Question में बता दिया गया है कि car जो है वो stationary है. Okay, तो इसको solve कैसे करेंगे? तो question में आपको given है u, यानी इनिशियल वेलोसिटी दैट इज 0, फाइनल वेलोसिटी दैट इज v इज 40 m/s, एक्सीलरेशन इज 5 m/s². नाउ वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस, यानी हमें s का पता करना है. तो हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे, v स्क्वायर इक्वल टू u स्क्वायर माइनस 2as. ओके, सो v स्क्वायर इक्वल टू 40² एंड u स्क्वायर इज 0 because its initial speed is 0. Okay, now minus 2 into a into s, so when we solve this equation we get s equal to 160. So the correct answer is option number c, the distance is 160 m. okay, now second question is find the missing number in the following series. So jab bhi hum kisi bhi number series ka question देखते हैं तो हमें वहाँ पे एक पैटर्न होता है, उसे फाइंड आउट करना ज़रूरी है. ओके, तो यहाँ पे पैटर्न अगर आप देख रहे हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर, एक सेकेंड मैं पेन ले लूँ. ओके, नाउ यहाँ पे आप एक पैटर्न देख रहे हैं, 4 + 3 = 7. सिमिलरली यहाँ पे 14 + 3 = 7 एंड 19 + 3 = 22. ओके, सो यहाँ पे एडिशन हो रहा है प्लस 3 का. अगर नीचे में हम देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 12 - 3. इफ वी -3 फ्रॉम दिस नंबर वी गेट 9. सिमिलरली इफ वी -3 फ्रॉम 22 वी गेट 19. सो यहाँ पे हम सेम पैटर्न को फॉलो करेंगे एंड वी माइनस, यहाँ पे जो x है, x -3 = 24, दैट मीन्स 24 + 3, इट गिव्स द आंसर दैट इज 27. ओके, ये जनरल एप्टीट्यूड का क्वेश्चन है और ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज आइडेंटिफाई द नेक्स्ट फिगर इन द सीरीज. सो यहाँ पे सीरीज आपको दे दी गई है, इसमें से आपको पता करना है कि जो नेक्स्ट फिगर होगी वो कौन सी होगी. सो सिंपल, यहाँ पे क्या है, एक रेक्टेंगल है. इस रेक्टेंगल को हम क्या कर रहे हैं, 90 डिग्री पे रोटेट कर रहे हैं, देन वी गेट this horizontal. Okay, rectangle. Similarly, if we rotate this triangle at the 90 degree, then what we get, we get the next figure of our series, that is, so the correct option is question number A. Okay, sorry, the correct answer is option number A, that is triangle. Okay, now next question. If the total number of dots on the opposite faces of a cubical block is always 9 and no number is repeated,
विच ऑफ द फॉलोइंग फिगर रिप्रेजेंट द ब्लॉक, हमें यहाँ पे एक ब्लॉक फाइंड करना है जिसमें कहा जा रहा है कि जो डॉट्स हैं वो अपोजिट फेसेस पे जो डॉट होंगे उनका सम 9 होगा और कोई भी नंबर जो है क्यूब में रिपीट नहीं हो रहा है। तो हमें सिंपल क्या करना है, जो सामने के डॉट्स हैं उनको हम काउंट पहले कर ले। तो यहाँ पे 7 डॉट्स हैं, 7 + 2 gives 9, बट हम यहाँ पे देख रहे हैं कि इसके अपोजिट में अगर 2 है यहाँ पे होना चाहिए तब जाके इसका सम होगा वो 9 होगा, बट यहाँ पे 2 कहाँ है, इसके बगल में है। ओके, सो दिस इज द रॉन्ग ऑप्शन। सेकेंड इज 1, 2, 3, 4, 5, 6। ओके, 6 + 3 gives 9, बट यहाँ पे 3 इज डिसाइडेड। ओके, इसके बगल में है, दैट मीन्स ये क्यूब भी करेक्ट आंसर नहीं होगा। थर्ड इज 1, 2, 3, 4, 4 + 5 = 9, एंड इसके साइड्स में अगर देखेंगे तो यहाँ पे कहीं भी 5 नहीं है, दैट मीन्स 5 इसके अपोजिट में हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है। सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 3। ओके, यानी हमारा ऑप्शन नंबर 3 जो है वो है, अब देखेंगे हमारे ऑप्शंस में कौन सा है। सो यहाँ पे बी जो ऑप्शन है उसमें हमारा करेक्ट फिगर बता रहा है ऑप्शन नंबर 3। सो करेक्ट आंसर इज आंसर बी। ओके, नेक्स्ट इज फाइंड द मिसिंग नंबर इन द फॉलोइंग सीरीज। अगेन दिस इज अ नंबर सीरीज क्वेश्चन और फिर से हमें यहाँ पे एक पैटर्न खोजना है। तो पैटर्न देखते हैं क्या है, यहाँ पे हम इसको माइनस करके देखते हैं। तो 1 अगर हम 11 में से माइनस करेंगे तो हमें डिफरेंस मिल रहा है 10 का। यहाँ पे 26 - 11 डिफरेंस इज 15। सो क्या हो रहा है, 10, 15। सिमिलरली यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे 46 एंड 26 के बीच 20 का डिफरेंस है, इट मीन्स जो डिफरेंस है वो 5 एड अप होता जा रहा है। ओके, सो यहाँ पे 20, दिस इज 25। सो नेक्स्ट ऑप्शन इज 30, यानी 70 + 30 gives our द रिक्वायर्ड आंसर, यानी हमारा जो रिक्वायर्ड आंसर होगा उसमें हमें 30 प्लस करना पड़ेगा। सो 71 + 30 is 101, करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 3 ऑफ सी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ मंकी इज अ ओके इफ मनी इज टू कैरम, ओके मिलिट्री इज टू चेस, कोर्ट इज टू क्रिकेट, देन वर्ल्ड वाइड वेब इज टू विच ऑफ द फॉलोइंग। सो यहाँ पे जो टर्म्स दिए गए हैं लाइक मनी, मिलिट्री, कोर्ट, ये सिम्बॉलिक हैं। ओके, यहाँ पे हम जब कैरम खेलते हैं उसमें क्या होती हैं, जो कॉइन्स होती हैं, जो गोटियाँ होती हैं, हम उन्हें एज अ मनी कंसिडर करते हैं। ठीक है, सो कैरम इज रिप्रेजेंटेड बाय मनी। चेस में देयर इज अ सोल्जर्स, नाइट, हॉर्स, किंग, सो वहाँ पे एक पूरी मिलिट्री होती है। सो चेस रिप्रेजेंटेड बाय द मिलिट्री। लाइक कोर्ट, क्रिकेट हैव वन एम्पायर एंड देयर इज अ टू पार्टीज। लाइक कोर्ट देयर इज वन जज एंड टू पार्टीज, सिमिलरली क्रिकेट में क्या होती है, एक अंपायर होता है और दो टीम्स होती हैं। सो कोर्ट रिप्रेजेंट्स द क्रिकेट। नाउ वर्ल्ड वाइड वेव, वेव इज अ नेटवर्क और नेट, यू कैन से दैट, आप कह सकते हैं नेट होता है, वेव या जाल होता है। तो हमारे पास यहाँ 4 ऑप्शन है, इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा जिसमें कि हम नेट का इस्तेमाल करते हैं। सो इट्स द ऑप्शन नंबर डी, बैडमिंटन। ओके, बिकॉज हम बैडमिंटन में क्या करते हैं, नेट की तरह हमारा नेट होता है जिसका हम इस्तेमाल करते हैं बीच में पार्टीशन के लिए। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच वन ऑफ द फॉलोइंग एंजाइम कैन हाइड्रोलाइज बोथ एस्टर एंड अमाइड बॉन्ड्स। सो यहाँ पे ऑप्शन हम देख लेते हैं। हमारा पहला ऑप्शन है मेथियोनीन रेसिमेज। मेथियोनीन रेसिमेज एक आइसोमेरेज एंजाइम है। ओके, तो ये आइसोमेराइजेशन करता है मेथियोनीन का। यहाँ पे हाइड्रोलेज के बारे में बात की जा रही है, सो डेफिनेटली ये ऑप्शन करेक्ट नहीं है। सेकेंड हम देखते हैं ऑप्शन नंबर डी, परोक्सीडेज। परोक्सीडेज ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन बोथ रिएक्शन को कैटलाइज करता है, यानी ये बिलोंग करता है ग्रुप ऑक्सीडो रिडक्टेज से। ओके, सो दिस इज नॉट आवर आंसर। ऑप्शन नंबर सी, काइमोट्रिप्सिन। काइमोट्रिप्सिन इज अ सेरीन बेस्ड प्रोटीएज। ओके, एंड इट
hydrolyzes the ester and amide both the bonds. So the correct option is option number C. Now next question. In the citric acid cycle, operating under aerobic condition, which one of the following is not directly involved? So citric acid cycle, ये बहुत easy question है. तो इस cycle में हम किसका किसका इस्तेमाल करते हैं? एनएडी पीएच होता है वहाँ पे, एनएडी प्लस हम यूज करते हैं डायरेक्टली फॉर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, एफडी इज आल्सो यूज्ड, सक्सनेट इज आल्सो यूज्ड, बट द मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन इज नॉट डायरेक्टली इन्वॉल्व्ड इन एरोबिक कंडीशन आल्सो. ओके, सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर सी. ये काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है. ओके, तो इस तरह का आप अगर पूरा साइकिल ना भी जान रहे हो बट उसका बेसिक आइडिया अगर आपको है तो यू कैन सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन. Now, next question is, identify the products obtained when luciferin undergo the following reaction. So, यहाँ पे luciferin का oxidation किया जा रहा है. And after oxidation, what we get? So, yeah, the correct option is option number A, only one, this product is obtained. Now, next question, in the DNA methylation reaction mediated by S-adenosylmethionine, or SAM methyl transferase, the nucleophilic species involved is, इसमें कौन सी nucleophilic species involved होती है? तो होती है amine group. Okay, so correct answer is option number B. Next question is, correlation coefficient is a number between, so correlation coefficient is a number between minus 1 to plus 1. Okay, so correct option is option number D. What is, while making 100 ml of 2 molar NaCl solution, a student left the solution on a heating platform, reducing the volume by 50 ml. This solution was diluted 1:100 for use. What is the final concentration of NaCl in this solution? So, यहाँ पे हमें इसकी कंसंट्रेशन को पता करना है. उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन क्या है, जो स्टार्टिंग 2 मोलर NaCl है वो कितना है, 100 ml है. नाउ वी नो m इज इक्वल टू n बाई v. यहाँ पे हमें n जो है, चूँकि NaCl सेम ही रह जा रहा है, उसमें चेंजेस नहीं हो रहे हैं, सो हम m1 इंटू v1 इक्वल टू m2 इंटू v2 कर सकते हैं. ओके, यहाँ पे हम रेशियो ले सकते हैं. तो हमें m1 पता है 2 है, v1 इज 100 ml, m2 हमें पता करना है, v2 इज 50 ml. नाउ आफ्टर कैलकुलेशन द वैल्यू ऑफ m2 इज 4 मोलर. नाउ वी डाइल्यूटेड इट फॉर द 100 टाइम्स. ओके, सो इट मींस 100, 4 डिवाइडेड बाय 100, सो वी गेट 100 मिली मोल्स. ओके, यहाँ पे 100 मोल्स है ये. ओके, हाँ सॉरी, यहाँ पे 4 मोल डिवाइडेड बाय 100, इट गिव्स 40 मिलीमोल. द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर सी. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, द pKa वैल्यू ऑफ एसिटिक एसिड इज 4.76. एट विच pH वुड द कंसंट्रेशन ऑफ एसिटिक एसिड एंड एसिटेट आयन बी द सेम? Now the formula is pH equal to pKa plus log acetic acid by acetate ion. Now in question the pKa value is 4.76, so we just put the value. As the concentration is same for the acetic acid and acetate ion, so the value is 1. Now log 1 equal to 0. So the pH is 4.76. Correct option is option number D. Okay. Now next question. Carbon 14 has a half-life of 5760 years. 100 mg of sample of carbon 14 will completely disintegrated n. So हमें यहाँ पे calculate करना है कि कितने time में ये सैंपल जो है 100 mg कम्प्लीटली डिसइंटीग्रेट हो जाएगा. हाफ लाइफ क्या है इसका, 5760 साल.
ओके तो यानी 5760 साल के बाद वो क्या होगा, 100 mg जो है वो हाफ होगा। तो इस तरह से अगर इसे हम कैलकुलेट करेंगे, सो इट इज़ रियली वेरी डिफिकल्ट टू कैलकुलेट फॉर अस एंड इट्स ऑल्सो नॉट अवेलेबल इन क्वेश्चन, सो द करेक्ट ऑप्शन इज इन्फिनिट इनफाइनाइट इनडिफिनिट टाइम। ओके तो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 2 इनफाइनाइट टाइम। A young scientist was interested in creating a dipeptide using L-alanine and L-glycine. How many different dipeptides can be generated? So, यहाँ पे young scientist जो है वो dipeptide बनाना चाह रहा है, उसके पास एक L-alanine है और एक L-glycine है, तो वो कितने तरह के dipeptide generate कर सकता है? So, first sequencing is L-alanine, L-alanine. Second is L-glycine, L-glycine. थर्ड इज एल एलानिन एंड एल ग्लाइसिन एंड फोर्थ वन इज एल ग्लाइसिन एंड एल एलानिन। सो इन दिस वे ही इज एबल टू क्रिएट 4 डिफरेंट डाइपेप्टाइड्स। ओके सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर डी। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो लेक्चर। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन एंड क्वेरी यू कैन ज्वाइन मी ऑन टेलीग्राम। माई चैनल नेम इज लाइफ साइंस ट्यूटोरियल्स। ओके सो Please subscribe my YouTube channel, Aspala Tutorials. Thank you. Bye-bye.